भक्तों के भंडारे भरे भोले भंडारी शिव, अन्नपूर्णा को से यहाँ अन्न के लुटाती हैं। दुर्गति नासिनी दुर्गा माता है यहाँ, हर विपदा से वाराणसी को बचाती हैं। चैत्र नवरात्रि में पूजन होता गौरी का, शरद में नव दुर्गा ये पूजी जाती हैं। विश्वनाथ धाम में झलक चारों धाम की है, पूरी या समस्त शोभा काशी की बढ़ाती है। विश्वेश्वर ओंकार और केदार इन तीन खंडों में काशी शिव जी ने बांटी है। नगरीय शिव के त्रिशूल पर टिकी हुई इंद्रपुरी भी काशी नगरी से नाटी है। जल नहीं गंगा जी में अमृत प्रवाहित है, शिव जी के सुरभि से चंदन ये माटी है। महिमा महान उस भूमि का बखाने कौन, अपने निवास को जो शिव जी ने छाटी है। गंगा सागर को जाने वाली गंगा मैया, उत्तर वाहिनी हुई काशी में आके। जन्मों के पाप शाप अभिशाप मिट जाए, चंद्रकार वैष्णवी का दर्शन पाके। निर्मल धवल जल चौड़ा चौड़ा पाट यहाँ, 84 है घाट ऋषि जन सूता के। 184 योनियों से छुटकारा मिले, एक बार गंगा जी में डुबकी लगाने से। 56 विनायक जुटाते हैं 56 भोग, अष्ट भैरव अष्ट रक्षक हैं काशी के। पूरब में वेद व्यास रामेश्वर, पश्चिम में उत्तर दक्षिणेश घर शिव अविनाशी के। एक विष्णु त्रिभुवन पालते हैं और यहाँ दाता है 24 विष्णु यश धन राशि के। मार्कंडे महादेव शूल टंकेश्वर, काम करे पूर्ण शिव दर्शन अभिलाषी के।